वेलकम बैक टू माई चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुश आमदी। नाज़रीन, छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी का हमला हो जाता है। सर्दी का मौसम शुरू होते ही छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है। अगर छोटे बच्चों को खांसी है आपके घर में तो आप ये मेरा नुस्खा बनाकर ज़रूर बच्चों को दें। ये बहुत उम्दा चीज़ें हैं जो कि आपके घर के अंदर भी मौजूद हैं, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। और कोई ऐसी दवा नहीं जो कि बच्चे को नुकसान देगी। जिसमें आपने छोटी इलायची का इस्तेमाल करना है, इसके दाने निकाल लीजिएगा और आपने लौंग का इस्तेमाल करना है। अदरक लेंगे और शहद लेंगे, बस ये 4 चीज़ें हैं। अब आपने किस तरीके से बनाना है और कितनी क्वांटिटी में इन चीज़ों को लेना है। 2 अदद आपने लौंग ले लेनी है। इस तरीके से आपने 2 अदद लौंग आप लेंगे और इसी तरह 2 अदद इलायची आपने लेनी है और इनको आपने तवे पर जला लेना है अच्छे तरीके से। 2 इलायचियाँ और 2 अदद लौंग लेंगे और इनको आप तवे पर जलाएं। जलाने के बाद आपने इसको पीस लेना है, दोनों चीज़ों को पाउडर बना लें अच्छे तरीके से। आधा चम्मच शहद इसके अंदर ऐड करें और आधा चम्मच अदरक का रस मिलाकर बच्चे को चटाएं। 2 टाइम खिलाएं, खांसी का खात्मा हो जाएगा और बच्चा सुकून से सोएगा। अगर बच्चे को रात को परेशानी हो रही है तो उसी वक्त बनाकर आप बच्चे को दें तो आप खुद देखेंगे थोड़ी देर के बाद बच्चे को सुकून मिलेगा और खांसी का जो बहुत ज़्यादा हमला हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा। आप इस नुस्खे को बनाकर ज़रूर मेरी वीडियो दूसरे लोगों को ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी लोग जो है अपने बच्चों की परेशानी को ख़त्म कर सकें, आप लोगों के लिए दुआ गो हो जाए। ये रेमेडी आपको कभी मायूस नहीं करेगी। अगर आप कोई नुस्खा नहीं बना सकते या अगर आपको असली दवाई को नहीं मिल पा रही तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। जब दवाई फ़ायदा दे तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर किया करें। आपके प्यारे से कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आज के सुनहरे अल्फाज, कभी लोगों को इल्ज़ाम मत दें। अच्छे लोग आपको खुशियाँ देते हैं, बुरे लोग आपको तजर्बा देते हैं और बहुत बुरे लोग आपको सबक देते हैं। बेहतरीन लोग आपको यादें देते हैं। इन्हीं अल्फाजों के साथ बाजी को इजाज़त दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।